नमस्कार दोस्तों, एसडीएस एजुकेशन में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बायोलॉजी का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक विटामिन्स। तो चलिए शुरुआत करते हैं। विटामिन्स की बात करें तो विटामिन्स एक प्रकार का कार्बनिक पदार्थ होता है जिसकी ज़रूरत हमारे शरीर को बहुत ही कम मात्रा में होती है। लेकिन अगर विटामिन्स की कमी हमारे शरीर में हो जाए तो अनेक प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। तो इस वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से विटामिन्स, उसके रासायनिक नाम, विटामिन्स की कमी से होने वाली बीमारियां तथा विटामिन्स के कुछ प्रमुख स्रोतों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। विटामिन ए। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। अगर किसी व्यक्ति में विटामिन ए की कमी हो जाए तो व्यक्ति रतौंधी या जीरोप्थेल्मिया नामक बीमारी से ग्रसित हो सकता है। रतौंधी आंखों में होने वाली एक बीमारी है जिसमें किसी व्यक्ति को रात में अक्सर कम दिखने लगता है। विटामिन ए के प्रमुख स्रोत की बात करें तो गाजर विटामिन ए के प्रचुरतम स्रोतों में से एक है। इसके अलावा अंडा, फल, टमाटर, इन सारी चीज़ों में भी विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं। तो यहाँ पे हमें दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी होंगी। एक तो विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा विटामिन ए की कमी से होने वाली प्रमुख बीमारियों में रतौंधी और जीरोप्थेल्मिया है। तो विटामिन ए की कमी से होने वाली बीमारी रतौंधी और जीरोप्थेल्मिया, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल। अगर विटामिन ए के प्रमुख स्रोतों की बात की जाए तो गाजर, अंडा, फल और टमाटर विटामिन ए के प्रचुरतम स्रोतों में से हैं। नाउ विटामिन बी1। विटामिन बी1 का रासायनिक नाम थायमीन है। अगर किसी व्यक्ति में विटामिन बी1 की कमी हो जाए तो उनमें बेरी नामक बीमारी हो जाती है। साथ ही साथ बदन में हमेशा थकान सा महसूस होने लगता है, बदहजमी होने लगती है और व्यक्ति का वजन भी घट जाता है। विटामिन बी1 के प्रमुख स्रोतों की बात करें तो दूध, अंकुरित अनाज, मूंगफली और आलू विटामिन बी1 के प्रमुख स्रोतों में से हैं। विटामिन बी2। विटामिन बी2 का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन है। विटामिन बी2 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो उनमें आँखों से जुड़ी हुई बीमारियां होने लगती है। साथ ही साथ त्वचा और जीभ फटने लगते हैं और त्वचा पे फोड़े भी निकल आते हैं। विटामिन बी2 के प्रमुख स्रोतों की बात करें तो अंडा, दूध, मांस और हरी सब्जियां विटामिन बी2 के प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन बी3। विटामिन बी3 का रासायनिक नाम निकोटिनेमाइड या नियोसिन है। विटामिन बी3 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो उनमें त्वचा दाद या पेलाग्रा नामक बीमारी हो जाती है। विटामिन बी3 के प्रमुख स्रोतों की बात करें तो मांस, आलू, टमाटर और पत्ती वाली सब्जियां विटामिन बी3 के प्रमुख स्रोत हैं। तो एक बार फिर से रिकॉल कर लें। विटामिन बी3 का रासायनिक नाम निकोटिनेमाइड या नियोसिन है। विटामिन बी3 की कमी से त्वचा दाद या पेलाग्रा नामक बीमारी हो जाती है। विटामिन बी3 के प्रमुख स्रोत मांस, आलू, टमाटर और पत्ती वाली सब्जियां हैं। नाउ विटामिन बी5। विटामिन बी5 का रासायनिक नाम पेंटोथेनिक एसिड है। विटामिन बी5 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो उनके बाल सफ़ेद होने लगते हैं और व्यक्ति मंदबुद्धि हो जाता है। विटामिन बी5 के प्रमुख स्रोतों की बात करें तो मांस, दूध और अंडा विटामिन बी5 के प्रमुख स्रोतों में से हैं। विटामिन बी6। विटामिन बी6 का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है। विटामिन बी6 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो उनमें एनीमिया नामक बीमारी हो जाती है और त्वचा रोग भी होने लगता है। तो विटामिन बी6 का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन और विटामिन बी6 की कमी से होने वाली बीमारियां एनीमिया एवं त्वचा रोग। विटामिन बी6 के मुख्य स्रोतों की बात करें तो दूध, मांस, सब्जी और अनाज में विटामिन बी6 प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। विटामिन बी7। विटामिन बी7 का रासायनिक नाम बायोटीन है। अगर किसी व्यक्ति में विटामिन बी7 की कमी हो जाए तो व्यक्ति का शरीर लकवाग्रस्त हो सकता है। ऐसे व्यक्ति के शरीर में अक्सर दर्द रहता है और ऐसे व्यक्ति जो विटामिन बी7 की कमी से ग्रस्त हैं उनके बाल भी झड़ने लगते हैं। विटामिन बी7 के मुख्य स्रोत की बात करें तो मांस, अंडा, फल और दूध विटामिन बी7 के प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन बी11। विटामिन बी11 का रासायनिक नाम फॉलिक अम्ल है। विटामिन बी11 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो व्यक्ति एनीमिया नामक बीमारी से ग्रस्त हो सकता है। व्यक्ति में पेचिश रोग भी हो सकता है। विटामिन बी11 के मुख्य स्रोत की बात करें तो हरी सब्जियां, फल, यीस्ट और अंडा विटामिन बी11 के प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन बी12। विटामिन बी12 का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है। विटामिन बी12 की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए
तो उस व्यक्ति में रक्त की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से व्यक्ति का शरीर एनीमिया नामक बीमारी से ग्रस्त हो सकता है। विटामिन B12 के मुख्य स्रोत की बात करें तो यकृत और दूध विटामिन B12 के प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो व्यक्ति में स्कर्वी नामक बीमारी हो जाती है और व्यक्ति के मसूड़े फूल जाते हैं। विटामिन सी के प्रमुख स्रोत की बात करें तो नींबू, संतरा, नारंगी, आंवला और जितने भी खट्टे फल हैं उनमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। विटामिन डी की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो व्यक्ति में रिकेट्स नामक बीमारी हो जाती है और साथ ही साथ व्यक्ति के दांत कमजोर हो जाते हैं। विटामिन डी के प्रमुख स्रोत की बात करें तो सूर्य का प्रकाश विटामिन डी का प्रमुख स्रोत है। इसके अलावा मछली का यकृत और अंडा, इनमें भी विटामिन डी पाए जाते हैं। विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है। विटामिन ई की कमी अगर किसी व्यक्ति में हो जाए तो व्यक्ति में जनन शक्ति की कमी हो जाती है। विटामिन ई के प्रमुख स्रोत की बात करें तो अंकुरित गेहूं, दूध और वनस्पति तेल में विटामिन ई प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है। अगर किसी व्यक्ति में विटामिन के की कमी हो जाए तो उस व्यक्ति में रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से हीमोफीलिया नामक बीमारी हो जाती है। विटामिन के प्रमुख स्रोतों की बात करें तो विटामिन के हरी सब्जियों और सोयाबीन के तेलों में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। SDS एजुकेशन से जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद।